सर्वे सन्तु निरामया सर्वे सुखिनो भवन्तु। सभी निरोग रहें और सुखी रहें, यही हमारी हार्दिक कामना है। अतः मैं निस्वार्थ भाव से आपके समक्ष शास्त्र रख कर करके मैं पढ़ कर करके सुना रहा हूँ, जो कि आप इस पर विश्वास करें, हमरे पर नहीं, शास्त्र पर विश्वास करें, जो कि आपके प्राचीन बुद्धिजीवी ने शास्त्र में ज्ञान को लिखा निस्वार्थ भाव से। मैं देश के हित के लिए मैं बता रहा हूँ पढ़ करके। आप लोग टीका टिप्पणी ज़्यादा होशियार होने के वजह टीका टिप्पणी बहुत ज़्यादा करने में एक्सपर्ट हो गए, इसलिए कि पाप वाला कार्य करते करते बुद्धि आपकी नीच की प्रवृत्ति की हो गई है। इसलिए आप अपने प्राचीन बुद्धिजीवी ज्ञानी ध्यानी आदि विद्वान वैद्य संत महात्माओं के शब्दों पर भी जो है तर्क वितर्क कर कर करके अपना दुर्गुण को छिपा कर करके पथ भ्रष्ट वाला रास्ता अपनाते हैं। यह पाप वाला बुद्धि छोड़ करके शुद्ध चित्त आत्मा से अपने प्राचीन वैदिक जो शास्त्र में ज्ञान लिखा दवा अपने से बना करें, कंपनी बने, अपने से बना करके सेवन करें, अत्यंत लाभ मिलेगा। मैं पढ़ करके सुना रहा हूँ, देख लीजिए, आपको शास्त्र भैंसा जन्म में दिखा करके बोलना है। वज्र बटक मंडूर, इसमें क्या पीपल पिपला मूल चब चीते की जड़ सोंठ मरीच देवदारू त्रिफला बाइबड़िंग नागरमोथा, ये प्रत्येक औषधि 12 तोले लेकर एकत्र चूर्ण कर लेवें। फिर जितना चूर्ण लेवें उससे दुगुना शुद्ध मंडूर लेकर के अड़गुने गौमूत्र में पकावें। जब यह पकते पकते गाढ़ा हो जाए तो नीचे उतार करके शीतल होने पर उसमें उक्त औषधि का चूर्ण डालकर एक एक तोले के बड़े बना लेवें। इसमें से एक एक बड़ा प्रतिदिन मृत्यु के साथ सेवन करें और वक्त के साथ भोजन करें। यह वज्र बटक नामक मंडूर पांडु जो पीला जिसका शरीर हो गया हो, मंदाग्नि आरुचि बावासीर संघरणी उर्वस्तंभ मन जो कड़ा हो गया हो, कमर से कड़ा हो गया, हलीमक कृमि रोग, पीला, उदर विकार, गले के रोग और अन्य सब प्रकार के रोग समूह को नष्ट करता है। इसमें पहले मंडूर को अग्नि में तपाकर और कई बार गौमूत्र में बुझाकर ग्रहण करना चाहिए। अब दूसरा दवाई, चंद्र सूर्य ताक, चंद्र सूर्यात्मक रस मीन्स भस्म, शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, लोह भस्म और अवरक भस्म, ये प्रत्येक 4 तोले, शंख भस्म, सुहागा कौड़ी भस्म, ये तीनों 2 तोले और गोखरू के बीज का चूर्ण 4 तोले लेकर के सबको एकत्र बारीक चूर्ण कर लेवें। फिर इस चूर्ण को पटुल पात, पीत पापड़ा, भारंगी, विधारी कंद, सौंप, गिलोय, दंती मूल, अडूसा, मकोई, इंद्रायण, पूर्णिमा, भांगरा, सालिन, चिकना, साख और गुम्मा, जिसको ध्रुव कहते हैं, इन प्रत्येक औषधि के 2 तोले खरल स्वरस में गरम खरल कर में डाल करके क्रम से भावना दे करके एक एक रत्ती की गोलियां बना ले में। इन गोलियों में से एक एक गोली नित्य प्रातः काल बकरी के दूध के साथ के
अथवा मदिरा, मांस, मूंग का जूस, जल, या गिलोय, चरफला और अडूसा, इसमें से किसी एक के काढ़े के 7 से 14 दिन तक सेवन करें। यह चंद्र सूर्यात्मक रस, हलीमक जो हकला के बोलता है, पांडु, कमला, जीर्ण ज्वर, विषम ज्वर, रक्तपित्त, आरुचि, शूल, तिल्ली, उदर रोग, अनाह, अष्टिला, गुल, विधादि, सूजन, मंदाग्नि, खांसी, श्वास, हिचकी, भवन, ब्रह्म, भगंदर, उपदंश, दाद, खुजली, वर्ण, जलन, तृषा, उर्वस्तंभ, आम बात और कमर की पीड़ा, इन समस्त रोगों को तत्काल नष्ट करता है। इस रस को श्री घनानंद नाथ जी ने वर्णन किया है। आप तो छल कपट पर पंच से अभी मस्तिष्क भरा पड़ा है। सद्बुद्धि और सद्ज्ञान तो धर्म का रास्ता चलते ही नहीं, तो ज्ञान सद्ज्ञान कहाँ से होगा। लेकिन यह जरूर है, मैं आप लोगों से यही विनती करूँगा कि आपके श्री घनानंद जी महाराज ने जो भैंस जतनावली में यह अपना ज्ञान संकलित किया, जब नहीं अमल करना है तो चुपचाप हो जाइएगा। जहाँ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, लंदन जहाँ जाना है जाइएगा, बड़ा बड़ा डॉक्टर के पास, लेकिन इनके शब्दों का अवहेलना नहीं कीजिएगा। कहा है बड़ी आसीन कृपा कर करके हम लोगों के लिए हमारे पूर्वजों ने, महापुरुषों ने शब्द को बड़ा मेहनत से संकलित किए हैं। इसलिए हे ज़्यादा बुद्धिमानों, देश के छलालो, दलालो, कलालो, उसके भी आकर करके बुद्धि भ्रम होकर करके ऐसे एक एक शब्द जब पढ़ते हैं तो रोमांचित हो जाते हैं कि कितना होश और हवा से, कितना ज्ञान से संशोधित किया हुआ शब्द है, जो कि एक शब्द काटने का, इस वाक्य छोड़ दीजिए, शब्द काटने का योग्यता नहीं है। लेकिन जिस प्रकार माता पिता का अपमान कर करके, अभद्र अशिष्ट व्यवहार करके उनके हृदय को छलनी कर देते हैं, उसी प्रकार अपने महापुरुषों का निंदा करके और उनके शब्दों पर अवहेलना, तर्क वितर्क दे कर करके उंगली उठाइएगा नहीं, अन्यथा आपका पाप का भागीदार बनेंगे। कुपथ में लात धरने से और खाद्य पदार्थ, ब्रह्मचर्य का उल्लंघन और संयम नियम, अज्ञान का अभाव, पाप से संयुक्त मस्तिष्क, पाप रूपी दंड से तो रोग अब ग्रस्त हो ही गया है, और अपना तो कुबुद्धि हो ही गया है, दूसरे को भी आप पथभ्रष्ट नहीं कर दीजिएगा। किसी प्रकार का और विस्तृत रूप से जानकारी प्राप्त करने का इच्छा हो तो आप हमसे मोबाइल पे संपर्क कर सकते हैं। 93 34 70 46 25। चिकित्सा सेवा आवश्यकता हो तो आप क्लिनिक पर आ सकते हैं। नहीं आने का मन हो तो ज्ञान पूछ सकते हैं, और ज्ञान नहीं पूछने का मन हो तो अपने से, दवाई तो बता ही दिए शास्त्र दिखा करके, अपने से बना करके सेवन करें और आरोग्यता, निर्वावस्था, दीर्घावस्था, दृढ़ता प्राप्त करें। यही हमारी हार्दिक कामना है। आपके क्षर बुद्धि और दुष्ट बुद्धि और सालुबिला बुद्धि से हमको उतना मतलब नहीं है। जय हिंद, जय भारत।